अगर आपने कैंडल का जादू नहीं देखा है तो आज देख लीजिए, क्योंकि कैंडल आपके बच्चों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। तो चलिए हम आपको बताते हैं कैसे। आप बस 2 कैंडल लेकर उन्हें तोड़कर पैन में डाल दीजिए, चाहे तो छोटी कैंडल भी डाल सकते हैं। इसके बाद इसे अच्छे से पिघला लीजिए। जब यह पिघल जाए तब उसका धागा निकालकर अलग रख दीजिए। अब पिघली हुई कैंडल को किसी कांच के ग्लास में डाल दीजिए। फिर उसमें आधा चम्मच विक्स डालकर अच्छे से मिक्स कर लें और ऊपर से धागे को स्टिक के सहारे उसमें डाल दीजिए। इसके बाद इसे फ्रिज में 4 घंटे के लिए रख दीजिए। जब यह जम जाए तब इसे निकालकर धागे को थोड़ा काट लें। अब इसे जलाकर बच्चों के आसपास रख दीजिए। आप देखेंगे कि एक ही रात में बच्चों की सर्दी, खांसी और जुकाम ठीक हो जाएंगे। बच्चा कितना भी बीमार क्यों ना हो, यह विक्स कैंडल उसे एकदम स्वस्थ कर देगी और दवा की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आज ही अपने बच्चों के लिए ये विक्स कैंडल बनाइए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग कंटेंट के लिए पेज को फॉलो कीजिए।